Believe me or not, guys, this bike has taken away my heart. राइट फ्रॉम द फर्स्ट लुक मेरे को इतना पसंद आई है भाई, इतना पसंद आई है, मन तो कर रहा है कि बस बाइक उठाऊं और निकल जाऊं यहाँ से, बट क्या करूँगा, शोरूम वाले लेके जाने देंगे नहीं। कंपनी वालों को रिक्वेस्ट करो थोड़ा दे दे मुझे बाइक। हेलो एवरीबody एंड वेलकम बैक टू द चैनल once again, one more time with one more video, and this time I have the Interceptor 650. I would like to thank the Kompally Royal Enfield showroom for giving me this opportunity to go ahead and review this bike. And yes, today this is the another video of this newly launched bike, and I'll be going ahead and sharing a few more details of this bike in this video. So let's go ahead and start the video without wasting any further time. Last night, maybe I can make it right. Sit down close to baby, we can talk about it. No need to be mad, hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about you. I know I'm afraid sometimes, I know I get drunk some nights, I know I get way too high, I just wanna live it up with you. I know that it might be tense, I know when you've had enough, it's just how I show my love. Daddy, can I live it up with you? लुक्स है। सबसे फर्स्ट लुक इज दी हेडलैम्प। आगे एकदम क्लासिक जो हेडलैम्प है, दिस हेडलैम्प, these rear view mirrors give the retro classic look to the bike, and that is my very first impression. I mean the very first thing because of which I fell in love with this bike. बहुत ही एकदम अमेजिंग सा लगता है। एंड वन थिंग इफ यू हैव ऑब्जर्व्ड और नॉट, जो इसके इंडिकेटर्स हैं एकदम ओल्ड स्कूल इंडिकेटर्स, यू नो, दिस इज़ वेयर द विंटेज, द लेगेसी ऑफ द बाइक कम्स। एंड आप एक चीज़ तो बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते, जो कि है इसका हैंडल। अगर आप इसका हैंडल देखोगे तो इसका हैंडल भी एकदम वो ओल्ड स्कूल टाइप जैसे हैंडल होता था, बिल्कुल वैसा है। तो यू नो, ओल्ड स्कूल के लुक्स के साथ अ न्यू डे बाइक विद, यू नो, जो तड़का जो है, जो इसका जुगलबंदी है, इट इज़ लाइक वेरी अमेजिंग। एंड उसके अलावा जो ओवरऑल जो इंजन स्पेक्स एंड जो डिटेल्स हैं विच आर प्रिटी मच सेम विद द GT 650। सो आई विल गिव यू एन ओवरव्यू अबाउट दैट। सो जो इसका जो इंजन है वो है अबाउट 650 cc, अगेन फ्यूल इंजेक्टेड पैरेलल ट्विन इंजन है। एंड जो इसकी मैक्सिमम पावर है विच इज़ अप्रॉक्सीमेट अबाउट 47 bhp विद एट 7250 rpm। एंड जो इसका टॉर्क है वो है 52 न्यूटन मीटर्स एट 5250 rpm। ये तो हो गई इंजन की बात। जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है बाइक की विच इज़ अप्रॉक्सीमेटली अबाउट 13.5 लीटर्स। एंड जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इसका वेट, दिस बाइक वेज इमेंस 202 kgs which is almost equal to that of a super bike. So बात किया जाए इसकी कंसोल की, तो कंसोल भी एकदम ओल्ड स्कूल कंसोल, बेसिक, नो मेजर चेंजेस इन दी कंट्रोल स्विचेस। एंड उसके अलावा जो इसका मीटर भी है वो भी एकदम सेम एनालॉग मीटर है। देयर इज नो साइंस ऑफ डिजिटल मीटर एज सच एज ऑफ नाउ, सो दैट वे इट लुक्स रियली गुड। एंड जो इंजन है, इंजन हैज़ गॉट द क्रोम फिनिश। एंड उसके अलावा जो इसकी जो साइलेंसर है उसमें भी क्रोम फिनिश है। तो दैट वे द बाइक इज़ ऑलवेज गेटिंग अ वेरी कैची लुक ओवरऑल। एंड जो इसका सीट है एकदम फ्लैट है, एंड इट इज़ वेरी मोर कंफर्टेबल व्हेन कंपेयर टू दी सीट ऑफ द GT 650। एंड राइडिंग पोस्चर भी मेरे को तो ईजी लगा। जो राइड का एक्सपीरियंस है वो तो बाद में बता पाऊँगा, बट अभी जब मैं बैठ के चेक किया तो सीट पोस्चर भी बहुत अच्छा लगा। एंड ये तो ओवरऑल जो मेरे को चीज़ें जो इम्प्रेस करी वो था। एंड उसके अलावा जो एक और चीज़ मुझे जो इम्प्रेस करी इस बाइक की वो ये थी कि उसका जो एग्जॉस्ट एंड ऑल वो भी आपको इस वीडियो के एंड में देखने को मिलेगा। सो
अगर मैं बात करूँ इसके टायर्स की तो इसमें आते हैं पिरेली के फैंटम स्पोर्ट्स फॉर्म टायर, सेम एज GT 650 नो मेजर चेंज। एंड उसके अलावा इसमें भी सामने पीछे डिस्क है एंड डुअल चैनल ABS है। सो मैं हमेशा बोलता रहता हूँ कि हैविंग एन ABS इज़ ऑलवेज एन एडवांटेज, सो दैट इज़ द बेस्ट पार्ट अबाउट दैट। एंड उसके अलावा एक और बात, इस बाइक के आते हैं 6 कलर वेरिएंट्स। सो मैं जो भी कलर वेरिएंट्स अभी स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगा। So 2 major things. First is the price. So the price of this bike here on road in Hyderabad is approximately about 2,93,000. And as I said, accessories तो अलग होती हैं, it depends upon you, आप क्या लेना चाहते हो, that उसके हिसाब से प्राइस डिफर करता है। एंड एक और चीज़ जो कि है इसकी माइलेज, कंपनी अगेन क्लेम्स माइलेज ऑफ 25, so you can expect somewhere between 20 to 25 depends upon the riding conditions, and that's it. इसके अलावा आपको मैं एक एग्जॉस्ट नोट सुना देता हूँ बाइक का। एंड इसकी जो फर्स्ट राइड रिव्यू वीडियो है वो बहुत जल्दी आएगी। एंड अगर मैं अभी के लिए इसका कोई ड्रॉबैक बोलूँ तो सेम अगेन जैसे मैंने GT 650 की वीडियो में बोला था कि इसका ट्यूब टायर है, तो अगर बाइक गॉड फॉरबिड कहीं पे पंक्चर होता है तो 202 kgs की बाइक को मूव करना will not be an easy task, especially if you are on a tour with loaded luggage. So that's the only thing for now, and that's it. Signing off for this particular video, and bye bye. Like a hell.